Now, students, we will discuss about the topic ideal and non-ideal solutions. So, सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे student? Ideal solutions. So, depending upon the behavior of solutions, so solutions के behavior के कारण solutions can be classified into two categories, ideal and non-ideal solutions. So, सबसे पहले हम ideal solutions. So, ideal solutions कौन से होते हैं students? Ideal solutions are those solutions in which द इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, फॉर एग्जाम्पल सोल्यूशन बना ए और बी कंपोनेंट का, अब इन दोनों में स्टूडेंट क्या होगी? इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द टू कंपोनेंट्स ए एंड बी इन एंड सोल्यूशन इज सेम एज इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द इंडिविजुअल कंपोनेंट्स बिफोर मेकिंग द सोल्यूशन. सो For example, there are two components A and B. The solution is composed of two components A and B. And A and B makes an ideal solution if A and B molecular interactions or A and B molecular interactive force is similar to interactive force between AA and BB. It means there is no change in interactive forces between the कॉम्पोनेंट्स. ये स्टूडेंट ए कॉम्पोनेंट था सोल्यूशन बनाने से पहले, और ये बी कॉम्पोनेंट था सोल्यूशन बनाने से पहले, और ये ए बी कॉम्पोनेंट आ गया स्टूडेंट जब ए और बी कॉम्पोनेंट्स ने आपस में मिलकर क्या बना लिया स्टूडेंट? एक सोल्यूशन बना लिया. सो अगर तो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन ए बी सिमिलर टू डैट ऑफ बिटवीन ए ए एंड बी बी देन द सोल्यूशन फॉर्म इज कॉल्ड आइडियल सोल्यूशन. तो स्टूडेंट कौन सा सोल्यूशन बनेगा? वो आइडियल सोल्यूशन. एंड फॉर एन आइडियल सोल्यूशन देयर शुड बी नो चेंज इन वॉल्यूम. अब स्टूडेंट ना तो फोर्सेज ए और बी कंपोनेंट बनने के बाद स्ट्रांग हुई है स्टूडेंट, और ना फोर्सेज क्या हुई है? वीक हुई है. इसका मतलब ना वॉल्यूम बढ़ा है और ना वॉल्यूम कम हुआ है. इट मीन्स देयर इज नो चेंज इन वॉल्यूम. देर इज नो चेंज इन वॉल्यूम ऑन मिक्सिंग ऑफ टू कॉम्पोनेंट्स ए एंड बी बिकॉज द इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द कॉम्पोनेंट्स ए एंड बी आफ्टर मेकिंग द सोल्यूशन इज सेम एज डैट ऑफ कॉम्पोनेंट ए एंड कॉम्पोनेंट बी. एंड सो देर इज नो चेंज इन वॉल्यूम आफ्टर मेकिंग द सोल्यूशन ऑफ टू कॉम्पोनेंट्स ए एंड बी. So, delta V mixing is zero. First property. So, first property is student mari intermolecular forces of interaction before mixing and after mixing same. And second property is that delta V mixing is zero for an ideal solution. And next third is there should be no change in enthalpy on mixing. Student, ab intermolecular forces of interaction between component AB is same as component AA and BB. It means na intermolecular forces of interaction strong hui hai, na weak hui hai. Iska matlab kya hai? Na energy release hui hai student aur na energy absorb hui hai. And there is no change in enthalpy. That is delta H mixing. There is no change in enthalpy. Na heat evolve hui hai student, na heat energy absorb hui hai. So delta H mixing is again zero. There is no change in enthalpy during the formation of ideal solution. And next condition is in an ideal solution, each component and also the solution, each component means component A, component B, and also solution AB component obey Rawls law. So ए बी स्टूडेंट्स क्या फॉलो कर रहा है? रॉल्स लॉ फॉलो कर रहा है. कंपोनेंट बी भी रॉल्स लॉ फॉलो कर रहा है. और ये सोल्यूशन जो इन दोनों कंपोनेंट्स ए और बी ने मिलकर बनाया स्टूडेंट, दोनों भी स्टूडेंट क्या फॉलो कर रहे हैं? रॉल्स लॉ फॉलो कर रहे हैं. सो दिस इज द दीज ऑल आर फोर कंडीशंस फॉर आइडियल सोल्यूशंस. सो अगेन मैं रिपीट कर देता हूं स्टूडेंट्स, देर इज नो चेंज इन इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन व्हाइल मिक्सिंग ऑफ टू कंपोनेंट सी एंड बी, देर इज नो चेंज इन वॉल्यूम, there is no change in enthalpy, and both components A, individual components A, B, and also solution AB obey Rawls law at all temperatures and all concentrations.
So this is the property of ideal solutions. These are the four conditions of ideal solutions. Delta H mixing is zero. Delta V mixing is zero. There is no change in intermolecular forces of interactions, and both components and also solution obey Rolle's law. Under all conditions of temperatures and concentrations. So next slide is non-ideal solutions. So the solutions which do not obey Rolle's law. Ab solution students A or B components aage. Ab ye A or B components students Rolle's law ko follow नहीं करेंगे. अब जब कंपोनेंट्स ए एंड बी रॉल्स लॉ को फॉलो नहीं करेंगे तो वो सॉल्यूशन स्टूडेंट कौन से होंगे? नॉन आइडियल सॉल्यूशंस. कौन से होंगे? नॉन आइडियल सॉल्यूशंस. अब स्टूडेंट्स या तो हीट इवॉल्व होगी व्हाइल मेकिंग द सॉल्यूशन और आफ्टर मेकिंग द सॉल्यूशन और स्टूडेंट या हीट एब्जॉर्ब होगी और या वॉल्यूम कम होगा या वॉल्यूम बढ़ेगा. दैट डिपेंड्स ऑन द इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ इंटरेक्शंस बिटवीन द कंपोनेंट्स ए एंड बी. ये हम अभी देखते हैं स्टूडेंट्स. सो इन एन आइडियल सॉल्यूशंस द इंटरमोलेकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शंस बिटवीन द कंपोनेंट ए ए एंड अदर कंपोनेंट बी बी इज डिफरेंट टू द फोर्स ऑफ इंटरेक्शन बिटवीन द कंपोनेंट ए एंड बी इन द सॉल्यूशन. इसका मतलब या तो इंटरमोलेकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शंस सॉल्यूशन बनने के बाद वीक हुई है स्टूडेंट या इंटरमोलेकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शंस स्ट्रांग हुई है. सो आइडियल सॉल्यूशंस सॉरी नॉन आइडियल सॉल्यूशंस के फिर से स्टूडेंट दो टाइप्स आ गई. सॉल्यूशंस विच शो पॉजिटिव डेविएशन फ्रॉम रॉल्स लॉ एंड सॉल्यूशंस विच शो नेगेटिव डेविएशन फ्रॉम रॉल्स लॉ. अब ये स्टूडेंट पॉजिटिव कब आएगा और नेगेटिव कब आएगा वो अभी देखते हैं स्टूडेंट. नेक्स्ट इज the solution whose vapor pressure is higher than that of an ideal solution of the same composition is said to show positive deviations. ab students kya aa gaya solution. ab solution ban gaya a aur b components ka. ab jab solution ban gaya a aur b components ka to uska jo vapor pressure student kya aaya wo kya aaya ideal case se zyada aa gaya. अब ज्यादा आने का मतलब है कि जो इंटरमोलेकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शंस हैं बिटवीन द कंपोनेंट्स ए बी वो क्या है स्टूडेंट वीक हो गई. क्योंकि अगर इंटरेक्शंस वीक होंगी बिटवीन ए एंड बी कंपोनेंट्स तो ये बॉन्ड स्ट्रेंथ वीक होगी इजिली टूट जाएंगे और इनके जो वेपर्स हैं वो इजिली बन जाएंगे. अगर वेपर्स इजिली बनेंगे स्टूडेंट तो यहां पर वेपर प्रेशर भी क्या होगा स्टूडेंट ज्यादा होगा. और अगर वेपर प्रेशर आइडियल सॉल्यूशन से जो हमने आइडियल सॉल्यूशन में सपोज किया है उस सॉल्यूशन से अगर वेपर प्रेशर स्टूडेंट ज्यादा आ गया तो देन दैट सॉल्यूशन शो पॉजिटिव डेविएशन फ्रॉम रॉल्स लॉ. सो इट मींस इन केस ऑफ पॉजिटिव डेविएशंस द इंटरमोलेकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शन बिटवीन द कंपोनेंट्स ए बी इज वीकर देन द कंपोनेंट ए ए एंड बी बी. एंड स्टूडेंट ये हम कंपेयर भी करेंगे आइडियल एंड नॉन आइडियल सॉल्यूशंस को. ये फॉर एग्जांपल स्टूडेंट जो डॉटेड लाइन का ग्राफ है ये स्टूडेंट कौन सा है ये हम पिछली स्लाइड्स में पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर्स में. ये आइडियल सॉल्यूशंस का है. ये किसका है आइडियल सॉल्यूशंस का. और यहां हम पढ़ चुके हैं कि जो वेपर प्रेशर है क्योंकि सॉल्यूशन के अंदर जो कंपोनेंट्स की इंटरमोलेकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शन थी वो क्या हो गई है स्टूडेंट वीक हो गई है. वो क्या हो गई है वीक हो गई है. तो इनका पार्शियल प्रेशर भी ये स्टूडेंट क्या हो गया ये जो सॉलिड लाइन है इनका पार्शियल प्रेशर भी बढ़ गया एज कंपेयर टू द कंपोनेंट्स. सॉल्यूशन का भी बढ़ गया स्टूडेंट. अब ये प्रेशर था स्टूडेंट पार्शियल प्रेशर इन द सॉल्यूशन. अब ये स्टूडेंट पी ए नॉट इज द वेपर प्रेशर ऑफ कंपोनेंट इन प्योर स्टेट एंड दिस इज द मोल फ्रैक्शन ऑफ कंपोनेंट ए इन द सॉल्यूशन. अब यहां पे स्टूडेंट क्या हो गया वेपर प्रेशर पार्शियल वेपर प्रेशर ऑफ कंपोनेंट ए वो क्या हो गया बढ़ गया. क्यों बढ़ गया स्टूडेंट क्योंकि जो इंटरमोलेकुलर फोर्सेज ऑफ इंटरेक्शन थी वो क्या हो गई स्टूडेंट वीक हो गई. सिमिलरली स्टूडेंट बी का वेपर प्रेशर भी क्या हो गया स्टूडेंट प्योर स्टेट से बढ़ गया आइडियल सॉल्यूशन के केस से बढ़ गया
सो ये ग्राफ क्या रिप्रेजेंट कर रहा है स्टूडेंट कि जो वेपर प्रेशर्स हैं, ये सॉलिड लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रही है स्टूडेंट कि जो वेपर प्रेशर्स हैं वो आइडियल केस से, आइडियल केस इज द डॉटेड लाइन, आइडियल केस से स्टूडेंट क्या हो गए हैं, बढ़ गए हैं। क्यों बढ़ गए हैं? क्योंकि क्योंकि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन वीक हो गई हैं और सोल्यूशन का वेपर प्रेशर भी स्टूडेंट क्या हो गया है, बढ़ गया। एंड सिमिलरली इन केस ऑफ नेगेटिव डेविएशन फ्रॉम रॉयल्स लॉ, द सोल्यूशन हुज वेपर प्रेशर इज लेस देन दैट ऑफ एन आइडियल सोल्यूशन। अब स्टूडेंट वेपर प्रेशर अगर कम हो जाए, कम होने का मतलब है कि नंबर ऑफ वेपर्स कम हो गए हैं, नंबर ऑफ वेपर्स कम हो गए हैं मतलब इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ इंटरेक्शन हैं वो क्या हो गई हैं स्टूडेंट, बढ़ गई हैं। अगर इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ इंटरेक्शन बढ़ गई हैं तो मॉलिक्यूल्स की एस्केपिंग टेंडेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अगर मॉलिक्यूल्स की एस्केपिंग टेंडेंसी कम हो जाएगी तो यहां पे नंबर ऑफ वेपर्स क्या बनेंगे स्टूडेंट, कम बनेंगे। अगर नंबर ऑफ वेपर्स कम बनेंगे तो वेपर प्रेशर भी क्या होगा स्टूडेंट, कम होगा। सो क्या रिजल्ट निकला, इफ द इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द कंपोनेंट्स ए बी इज मोर देन द इंटरमोलिकुलर फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द कंपोनेंट ए ए एंड बी बी देन द सोल्यूशन फॉर्म शोज नेगेटिव डिविएशन फ्रॉम रॉल्स लॉ बिकॉज द वेपर प्रेशर इज लेस देन दैट ऑफ एन आइडियल सोल्यूशन। सो अब क्या बोला स्टूडेंट, इफ ए सोल्यूशन इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम टू कॉम्पोनेंट्स विच हैव डिफरेंट स्ट्रक्चर एंड पोलैरिटी देन टू सिचुएशंस बिकम पॉसिबल। सो आइडियल सोल्यूशन में स्टूडेंट क्या होता है, जो दोनों कॉम्पोनेंट्स होते हैं उनके ऑलमोस्ट स्ट्रक्चर एंड पोलैरिटी क्या होती है स्टूडेंट, डिफरेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल ए और बी ये दोनों मिलके आइडियल सोल्यूशन बना रहे हैं स्टूडेंट, ये आइडियल सोल्यूशन तभी बनाएंगे जब इनका आपस में ए और बी का ऑलमोस्ट स्ट्रक्चर स्टूडेंट क्या होगा, सेम होगा। दोनों की पोलैरिटी क्या होगी स्टूडेंट, सेम होगी। फॉर एग्जाम्पल दोनों ए और बी आपस में क्या है, सॉरी इंडिविजुअल ए और ए एंड बी नॉन पोलर हैं या ए और बी दोनों पोलर हैं, अगर दोनों का स्ट्रक्चर और पोलैरिटी सेम है तो दोनों ए और बी मिलकर क्या बनाएंगे, आइडियल सोल्यूशन। और स्टूडेंट अगर ए और बी का स्ट्रक्चर एंड पोलैरिटी डिफरेंट है, फॉर एग्जाम्पल ए इज नॉन पोलर एंड बी इज पोलर, अब दोनों की पोलैरिटी क्या होगी, डिफरेंट। अब स्टूडेंट जब ये दोनों ए और बी कॉम्पोनेंट्स आपस में सोल्यूशन बनाएंगे तो इनकी जो फोर्सेज ऑफ इंटरेक्शन थी वो स्टूडेंट क्या हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगी। अगर चेंज हो गई तो दो केसेस अराइज होंगे, पॉजिटिव डिविएशन ऑफ और नेगेटिव डिविएशन फ्रॉम रॉल्स लॉ। सो इफ ए सोल्यूशन इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम टू कॉम्पोनेंट्स विच आर डिफरेंट स्ट्रक्चर एंड पोलैरिटी देन टू सिचुएशन बिकम पॉसिबल, इधर पॉजिटिव डिविएशन और नेगेटिव डिविएशन। सो अगेन दीज टू सिचुएशन क्या है, वेन ए बी इंटरेक्शन फोर्सेज इंटरेक्टिव फोर्सेज आर वीकर देन ए ए और बी बी इंटरेक्टिव फोर्सेज देन मॉलिक्यूल्स ए एंड बी easier to escape out from the solution, number of vapor student ज्यादा बन गए, अगर number of vapor ज्यादा बन गए तो vapor pressure भी student क्या आ गया, high हो गया। अगर vapor pressure high हो गया student तो कौन सी deviation बनी, positive deviation from Raoult's law। and student ये example आ गई ethanol plus cyclohexane, so ethanol and cyclohexane दोनों का student polarity भी क्या है, different है, और दोनों का structure भी क्या student different है, it means दोनों क्या बनाएंगे student नॉन आइडियल सोल्यूशन, क्या बनाएंगे, नॉन आइडियल सोल्यूशन। सो इन प्योर इथेनॉल द मॉलिक्यूल्स आर बॉन्डेड बाय हाइड्रोजन बॉन्ड्स, स्टूडेंट हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, प्लस वन में भी पढ़ चुके हैं और प्लस टू में पढ़ चुके हैं, इथेनॉल फॉर्म्स ए हाइड्रोजन बॉन्ड्स। सो क्या बनाता है स्टूडेंट, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड, फॉर एग्जाम्पल दिस वन इज इथेनॉल, दिस इथेनॉल फॉर्म इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड्स, एंड इन प्योर साइक्लोहेक्सेन द मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन आर वीक। और स्टूडेंट ये साइक्लोहेक्सेन है, एंड साइक्लोहेक्सेन स्टूडेंट क्या है, नॉन पोलर, वो क्या है, नॉन पोलर। इथेनॉल फॉर्म्स इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड्स
and cyclohexane is non-polar. It means polarity of both the molecules are different. When cyclohexane is added into ethanol, the cyclohexane molecules get in between the molecules of ethanol. ये स्टूडेंट इथेनॉल, इथेनॉल की हाइड्रोजन बॉन्डिंग, दिस इज द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म बाय इथेनॉल मॉलिक्यूल. नाउ व्हेन एवर साइक्लोहेक्सेन इज एडेड इन द इथेनॉल मॉलिक्यूल्स, स्टूडेंट क्या होगा, ये जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है बिटवीन द इथेनॉल मॉलिक्यूल्स वो क्या हो जाएगी स्टूडेंट, वीक हो जाएगी. क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी और या जे टूटी जाएगी. व्हेन साइक्लोहेक्सेन इज एडेड इनटू इथेनॉल द साइक्लोहेक्सेन मॉलिक्यूल्स गेट इन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ इथेनॉल. ये साइक्लोहेक्सेन मॉलिक्यूल स्टूडेंट कहां पे आ जाएगा, इन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ इथेनॉल. दैट इज साइक्लोहेक्सेन ब्रेक्स द हाइड्रोजन बॉन्ड बिटवीन इथेनॉल मॉलिक्यूल. साइक्लोहेक्सेन स्टूडेंट क्या करेगा, ये जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग इथेनॉल की बनी हुई है उसको क्या कर देगा, तोड़ देगा, ब्रेक कर देगा. एंड दिस रिड्यूसेस द इथेनॉल इथेनॉल इंटरमोलेकुलर अट्रैक्शन. अब स्टूडेंट जो इंटरमोलेकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग अट्रैक्शन थी इथेनॉल और इथेनॉल के बीच में, वो साइक्लोहेक्सेन ने क्या कर दी, वीक कर दी. क्यों, क्योंकि साइक्लोहेक्सेन एड होके इथेनॉल की इंटरमोलेकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को ब्रेक कर देता है. सो अगर इंटरमोलेकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन इथेनॉल मॉलिक्यूल डिक्रीजेस, देन द एस्केपिंग टेंडेंसी ऑफ इथेनॉल मॉलिक्यूल्स इंक्रीजेस एंड वेपर प्रेशर इंक्रीजेस, वॉल्यूम चेंज इन वॉल्यूम इंक्रीजेस. क्यों, क्योंकि अगर इथेनॉल मॉलिक्यूल्स की अट्रैक्टिंग टेंडेंसी स्टूडेंट कम हो जाएगी, इनके बीच में फोर्स ऑफ इंटरेक्शन वीक हो जाएगी, तो स्टूडेंट जो वॉल्यूम बनेगा आफ्टर मिक्सिंग ऑफ साइक्लोहेक्सेन एंड इथेनॉल स्टूडेंट वो क्या होगा, बढ़ जाएगा एज कंपेयर टू आइडियल सॉल्यूशन. तो डेल्टा वी मिक्सिंग क्या हो गया स्टूडेंट, पॉजिटिव. क्या हो गया, पॉजिटिव. एंड एंथैल्पी चेंज डेल्टा एच, देयर इज ए एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट एनर्जी व्हेन साइक्लोहेक्सेन एडेड इनटू द इथेनॉल. बिकॉज साइक्लोहेक्सेन ब्रेक्स द हाइड्रोजन बॉन्डिंग ऑफ इथेनॉल, इट मीन्स इथेनॉल एब्जॉर्ब सम अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी. सो डेल्टा एच इज ऑल्सो पॉजिटिव, डेल्टा वी इज ऑल्सो पॉजिटिव एंड वेपर प्रेशर ऑफ सोल्यूशन बिकम्स हायर एज कंपेयर टू आइडल सोल्यूशन. सो दिस शोज दैट इथेनॉल एंड साइक्लोहेक्सेन सोल्यूशन फॉर्म एंड शो पॉजिटिव डेविएशन फ्रॉम रॉल्स लॉ. So as a result, vapor pressure of such solution show positive deviations. So for example, there is a component A. PA is greater than PA not XA and PB is greater than PB not XB because the components A and B form solutions. And when the components form the solution, then the intermolecular force of attraction weaks, then the vapor pressure becomes higher and total vapor pressure of solution is also higher. And during this process, there is a absorption of heat energy. So delta H is positive and there is a increase of volume. Delta V is positive. So all these are the conditions of non-ideal solutions when it shows positive deviation from Rawls' law. Next is non-ideal solution show negative deviations. So when AB interaction interactive forces becomes between A and B are stronger than AA or BB. A student AA or BB before mixing इनके बीच में कोई ना कोई interactive forces थी. अब जब हमने इनको mix कर दिया तो there is a interactive forces between A and B. अगर इंटरैक्टिव फोर्सेस मिक्स होने के बाद बिटवीन ए एंड बी बढ़ जाए तो वो सॉल्यूशन क्या शो करेगा, नेगेटिव डेविएशन. क्या शो करेगा, नेगेटिव डेविएशन. एंड इन केस ऑफ, अब स्टूडेंट इनमें जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो बढ़ गई है, अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ जाए
तो इन मॉलिक्यूल्स की वेपर बनने की टेंडेंसी वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अगर वेपर बनने की टेंडेंसी कम हो जाएगी तो वेपर प्रेशर स्टूडेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सो आइडल केस से वेपर प्रेशर डिक्रीज कर जाएगा। अब स्टूडेंट अगर ए और बी की इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ इंट्रैक्शन स्ट्रांग हो जाएगी तो स्टूडेंट वॉल्यूम भी क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। इन केस ऑफ यहां पर क्या होगा, डेल्टा वी इज नेगेटिव। एंड अगर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ इंट्रैक्शन स्ट्रांग होगी तो स्टूडेंट यहां पे क्या होगा, देर इज ए रिलीज ऑफ एनर्जी। इफ देर इज ए रिलीज ऑफ एनर्जी देन डेल्टा एच इज नेगेटिव। दिस प्रोसेस इज एक्सोथर्मिक प्रोसेस। सो ऑल दीज आर द प्रॉपर्टीज ऑफ नॉन आइडियल सॉल्यूशन शोइंग नेगेटिव डेविएशंस। सो अगेन स्टूडेंट फिर से एक बार एक्सप्लेन कर लो, देख लो, व्हेन ए बी इंटरेक्शन फोर्सेज आर स्ट्रॉन्गर देन ए ए और बी बी इंटरेक्टिव फोर्सेज देन द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए और बी will find it more difficult to escape from the solution. क्यों? क्योंकि A और B के बीच में जो interactive forces थी वो बढ़ गई हैं। अब A और B में अगर interactive forces बढ़ गई हैं तो then the molecules are difficult to escape from the solution. Then from pure component, क्योंकि pure component में forces of interactions weak थी, अब जब इन्होंने solution बना लिया तो forces of interactions strong हो गई। Thus, AB interaction forces are stronger than AA or BB. And अगर escaping tendency कम हो जाए तो number of vapors produce कम होंगे, तो as a result vapor pressure भी solutions क्या होगा, कम हो जाएगा, lower than that of an ideal solution. The solutions in which AB interaction forces are stronger than AA or BB interaction forces, then the solution show negative deviation from Rawls law. And student, example is chloroform plus acetone. So student, both chloroform and acetone are individually interacted through dipole-dipole interactions. For example, this is the acetone. This is another molecule of acetone. Student, there is a dipole-dipole interaction. This is a dipole. This is a dipole of one acetone molecule. This is the dipole of one acetone molecule. And this is the dipole of second acetone molecule. So there is a dipole-dipole interactions between acetone and acetone molecules. It means acetone और एसीटोन के बीच में स्टूडेंट कौन सी इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शन है, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन। सिमिलरली क्लोरोफॉर्म और क्लोरोफॉर्म, बिकॉज क्लोरोफॉर्म इज आल्सो ए पोलर मॉलिक्यूल, क्लोरोफॉर्म और क्लोरोफॉर्म के बीच में स्टूडेंट कौन सी है, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन। और जब स्टूडेंट ये एसीटोन है और ये क्लोरोफॉर्म है, जब हमने एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को आपस में मिक्स किया स्टूडेंट, ध्यान से देखिए यहां पे क्या होगा स्टूडेंट, इंटरमोलेकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग सेटअप हो गई बिटवीन एसीटोन एंड क्लोरोफॉर्म में। ना एसीटोन हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा था, ना क्लोरोफॉर्म हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा था, लेकिन जैसे ही हमने एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को मिक्स किया देन क्लोरोफॉर्म और एसीटोन दोनों ने क्या बना ली स्टूडेंट, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। दिस इज द हाइड्रोजन बॉन्डिंग बिटवीन द ऑक्सीजन ऑफ एसीटोन एंड हाइड्रोजन ऑफ क्लोरोफॉर्म। इट मीन्स द इंटरेक्टिव फोर्सेज बिटवीन द क्लोरोफॉर्म एंड एसीटोन इंक्रीजेस। क्यों? एसीटोन हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बना रहा था, एसीटोन और एसीटोन मॉलिक्यूल के बीच में डाइपोल वीक डाइपोल डाइपोल इंटरेक्टिव फोर्सेज थी, क्लोरोफॉर्म और क्लोरोफॉर्म के बीच में भी वीक डाइपोल डाइपोल इंटरेक्टिव फोर्सेज थी। जैसे ही हमने एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को आपस में मिक्स किया सो क्लोरोफॉर्म और एसीटोन के बीच में कौन सी फोर्स आ गई स्टूडेंट, इंटरमोलेकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इट मीन्स तो कौन सा केस आ गया, AA और BB के बीच में जो इंटरमोलेकुलर अट्रैक्टिव फोर्सेस थी स्टूडेंट वो क्या थी, स्ट्रॉन्ग। और जैसे ही इन्होंने सोल्यूशन बनाया A और B, इंटरमोलेकुलर अट्रैक्टिव फोर्सेस क्या होंगी, बढ़ गई। अगर इंटरमोलेकुलर अट्रैक्टिव फोर्सेस बढ़ जाएंगी स्टूडेंट
तो ये वॉल्यूम क्या हो जाएगा स्टूडेंट, कम हो जाएगा, मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, पास पास आ जाएंगे। जब इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शंस बढ़ेंगी, ये फॉर एग्जांपल एक्स है, ये एक्स है, अब जब ये इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शंस बढ़ेंगी, ये दोनों अट्रैक्ट करेंगे, तो ये मॉलिक्यूल्स क्या आ जाएंगे स्टूडेंट, पास पास आ जाएंगे, तो डेल्टा वी वॉल्यूम क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। अब जब बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ती है, तो जितनी जैसे जैसे बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी, उसमें से हीट एनर्जी स्टूडेंट क्या होती जाएगी, रिलीज होती जाएगी। सो दिस इज अ एक्सोथर्मिक प्रोसेस। डेल्टा जी स्टूडेंट क्या आ गया, नेगेटिव। सो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन डिक्रीजेस, वॉल्यूम नेगेटिव, वॉल्यूम आल्सो डिक्रीजेस, देयर इज ए रिलीज ऑफ एनर्जी, डेल्टा एच इज नेगेटिव। ऑल दीज कंडीशंस ऑफ नेगेटिव डेविएशन फ्रॉम राउल्स लॉ ऑफ सॉल्यूशंस। सो इन दिस केस पार्शियल वेपर प्रेशर ऑफ कंपोनेंट ए, पार्शियल वेपर प्रेशर ऑफ कंपोनेंट बी इज लेसर देन द प्रेशर ऑफ कंपोनेंट्स ए एंड बी, एंड ऑल्सो वेपर प्रेशर ऑफ सोल्यूशन इज लेसर देन द लेसर फ्रॉम द आइडियल बिहेवियर। सो ऑल दीज आर द कंडीशंस ऑफ नॉन आइडियल सोल्यूशन शोइंग नेगेटिव डेविएशंस। सो कौन सी कंडीशन आ गई स्टूडेंट, डेल्टा एच मिक्सिंग इज नेगेटिव, डेल्टा वी मिक्सिंग इज नेगेटिव, देयर इज ए डिक्रीज ऑफ वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशंस एंड पार्शियल वेपर प्रेशर्स ऑफ कंपोनेंट्स देन फ्रॉम द आइडियल बिहेवियर, एंड देयर इज ए इंक्रीज ऑफ इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द टू कंपोनेंट्स आफ्टर मिक्सिंग, देन स्टूडेंट्स वो सॉल्यूशंस क्या बनाएंगे, नॉन आइडियल सॉल्यूशंस, एंड क्या शो करेंगे, नेगेटिव डेविएशंस फ्रॉम राउल्स लॉ। नाउ नेक्स्ट इज एज़ियोट्रॉपिक मिक्सचर्स। अब स्टूडेंट ये टॉपिक हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक्स।